उठाओ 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 निपटाओ 20 रुपए 20 रुपए 20 रुपए का अब आप पीना पानी ना पी लो ताजा बेलपत्र लो मेन होता है बेलपत्र 10 रुपए वो आपको मिलेगा ओम नमः शिवाय जय बाबूजी हाथ मत रुकाओ जय बोले बाबा भंडारा बेड़े रे केदार बाबा मनोकामना पूर्ण करे केदार बाबा जय श्री केदार जय श्री केदार Thank you.